Well, to be honest, we tick most of the boxes as a team, but obviously really surprised and disappointed. The arrangements in Canberra, the pitch we received for the practice, that was really the slowest pitch we can ever play on as a visiting team in Australia. But as a team, we are really happy. The preparation we had, the most of the boxes are ticked, and absolutely ready for the exciting challenge coming ahead of us. I think everyone knew it, so there's no point of saying it again and again. So the disappointment was really high, because we were not expecting this kind of arrangements, but it's somewhere maybe the tactics, but we are ready for that. Not really, whatever it was, because we prepared ourselves in the best possible way for the challenges coming ahead of us, so there's no excuse. But we are absolutely ready for the challenge, as I said earlier. Everyone, like, you know, this team, this test team is very settled. They have done a great job for Pakistan cricket in this format. And everyone is exciting to take the challenge. That is the most encouraging thing. And performing in Australia would be great for them. And as I always believe, like as a Pakistan team, we are here to beat Australia, not to compete here. Well, as I said to you, like there's nothing when it comes to not to think about it. As a team, we believe that we have a great team, we have a great talent within the team who can win in Australia. And the preparation wise, we tick the most of the boxes. As I said to you earlier, the guys are really hungry to perform in Australia. They wanted to take that excitement coming with the challenge to take it on and win here. So that is the most important thing. There's nothing I'm thinking, and I'm using only the words here. This is something I received the message from the teammates, like they wanted to beat Australia here this time. Yeah, Abrar, obviously, because of his body is not responding very well during that game, and he is under rehabilitation program, but rest of the guys are absolutely fine, and the composition will surely, I will let you know very soon. Well, definitely he's a great bowler. He has done a great job for Australia, playing at home and away. He always been a very handy cricketer to win matches for them. And obviously, as a team from subcontinent, we played normally off spinners very well. In the last couple of encounters, last couple of series, we had a really high percentage of scoring runs against him, and that will remain the same, I believe, because these guys are really looking forward to have that challenge. Where we know that Nathan is Lyon is a great bowler. He's been doing a great job for the team. But as a team, we are also confident that वो विल टेक हिम ऑन स्ट्रेट अवे. नहीं, ऑप्शन तो हमारे पास मौजूद है, क्योंकि हमें पता है कि जो रिजवान है वो एक कंप्लीट बैट्समैन है, और वो जब वो फील्डिंग करते हैं तो वो सबसे बेहतर फील्डर भी नज़र आते हैं. तो हम देखेंगे. हमारी कोई भी चीज़ जो है अभी फाइनल नहीं है. हमने अपनी प्रिपरेशन वाइज तमाम प्लेयरों को कॉन्फिडेंस और वो जो जगह है जहाँ पर दे कैन परफॉर्म द बेस्ट, वो उनको प्रोवाइड कर रहे हैं. और एज ए टीम, हर जो प्लेयर है वो इस चैलेंज को लेने के लिए एक्साइटेड है. तो ये मुझे जो सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगी वो ये है कि जो प्लेयर यहाँ पे जितने भी मौजूद हैं वो इस चैलेंज को लेने के लिए तैयार हैं कि वो यहाँ पे परफॉर्म करना चाहते हैं. देखिए, मेरे लिए तो शान को एज ए कैप्टन देखना कोई सरप्राइज़ नहीं है, बिकॉज़ वो एक बेहतरीन प्लेयर भी है और एज ए लीडर वो इस टीम को लेकर चल रहा है. बहुत ही शानदार कॉम्पोजिशन है उसकी, प्लेयरों के साथ बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप है, और उसका जो एक्सपीरियंस एज ए कैप्टन जो उसने लर्न किया है ओवर द ईयर्स, स्पेशली द कपल ऑफ सीजन ही प्लेड इन काउंटी, वहाँ पे उसका जो मैनेजमेंट स्किल्स हैं वो और ज़्यादा शाइन हुए हैं. सो फार कोई ऐसी नई चीज़ हम नहीं यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे जहाँ पे कोई नया कप्तान है या नई मैनेजमेंट है. जो मेजर पार्ट हुई है कि एक कॉन्फिडेंट जो है वो यूनिट है जो यहाँ पे मौजूद है, और हम सब लोग मिलके एक यूनिट की तरह खेलने की कोशिश कर रहे हैं, और शान इज़ प्लेइंग हिज रोल वेरी वेल. ये बहुत एक्साइटिंग है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, एज आई सेड टू यू अर्लियर, कि जो प्लेयरों की जो ड्रेसिंग रूम से वाइब है वो ये है कि वो इस चैलेंज के लिए एक्साइटमेंट के साथ इंतज़ार कर रहे हैं. और तो ये एक बहुत पॉजिटिव साइन है एज ए टीम, कि जब आप जो भी आपके सामने बैटल आने वाला है उसकी एक एक्साइटमेंट आपके दिल में मौजूद है, आप उसके लिए तैयार हैं फुली मेंटली फिजिकली. सो मुझे तो उसका इंतज़ार है कि जब पहला बॉल जो है वो मैच में गिरे और हमारी जो टीम है वो उसमें डोमिनेट करे फॉर श्योर. नहीं, प्लान तो थे. एब्रार ऑब्वियसली हैव डन अ ग्रेट जॉब ओवर द ईयर्स, जो उसने पिछले पूरे साल में टेस्ट क्रिकेट खेली है, बड़ा इंपैक्टफुल बॉलर है, लेकिन इंजरी कंट्रोल नहीं की जा सकती, ये हुआ है. लेकिन हमारे पास उसके अलावा भी पूरा बैकअप, पूरा प्लान जो है हमारे पास मौजूद है. और वो जो मैंने पहले बात की कि जब आप चैलेंज के लिए इंतज़ार कर रहे होते हैं और आप उसकी एक्साइटमेंट के अंदर होते हैं, तो उसमें किसी को भी रोल मिलेगा, ही इज़ रेडी फॉर दैट. मेरे एज ए टीम डायरेक्टर, आई एम रियली हैप्पी टू सी द न्यू यंगस्टर्स आर कमिंग इनटू दिस टीम, और जो उनकी परफॉर्म करने की लगन है, जो भूख है, दैट इज़ द मोस्ट
इंजॉयबल थिंग जो मुझे मज़ा आ रहा है कि जिसको भी जो प्रेजेंट की जा रही है अपॉर्चुनिटी वो उसको ग्रैब करने के लिए मेंटली फिजिकली रेडी है और 100% एफर्ट कर रहा है एंड दैट इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। तो कोई भी जूनियर कोई भी सीनियर जब आपके टीम में इकट्ठा हो रहा है तो वो उस इन्वायरमेंट को जो है इंजॉय कर रहा है, क्योंकि हमारे इन्वायरमेंट में ड्रेसिंग रूम में कोई सीनियर या जूनियर ड्रेसिंग रूम में नहीं है, सब दोस्त हैं, सब एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और सब परफॉर्मेंस के लिए हंगरी है, दैट इज़ द इंपॉर्टेंट पार्ट। नहीं वेरी वेरी एज आई सेड टू यू अर्लियर कि वो बिल्कुल इस पोस्ट के लिए इस रोल के लिए रेडी था मेंटली फिजिकली एज ए परफॉर्मर, वंडरफुल परफॉर्मर है पाकिस्तान का। और मुझे लगता है कि समटाइम जब आपको ज़्यादा ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है तो आप शाइन करते हैं। सो आई थिंक इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर शान कि उसकी जो भी अभी तक टेस्ट क्रिकेट के अंदर कहीं पर अगर कोई कमी भी नज़र आई है पहले, वो मुझे लगता है कि अब उन्होंने जो इस रोल को लिया है वो जो शाइन हो के यहाँ पे निकलेंगे, यहाँ पे परफॉर्म करेंगे। जो लास्ट मैच में हमने देखा कि उन्होंने 100 की और किसी भी प्लेयर का किसी नई कंडीशन में जाके बड़ा परफॉर्म करना ऑलवेज उसको कॉन्फिडेंस जो है वो देता है। लेकिन जब वो आप एज ए कप्तान आप लीड करते हो और एज ए कप्तान आप उस स्टेज पर आते हो जहाँ पर आप सबसे लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट परफॉर्मेंस दे रहे हो तो फिर उसकी जो कॉन्फिडेंस है वो स्काई हाई हो जाता है। सो आई कैन सी दैट द शान विल डू अ ग्रेट जॉब इन दिस सीरीज़।